नमस्कार, मैं डॉक्टर निशांत कौशिक, विशेषज्ञ चिकित्सक, आयुष विभाग, बिलासपुर, छत्तीसगढ़। होम आइसोलेशन में रह रहे मरीजों को आज सबसे ज्यादा परेशानी गले में खराश या लगातार खांसी का बना रहना ये है। इसके साथ ही साथ कुछ लोगों में मुंह में छाले की समस्या भी देखी गई है। बाजार में उपलब्ध कफ सिरप के बहुत प्रयोग करने के बावजूद कई बार लोगों को उतना आराम नहीं मिल पाता है। हम आज उस विषय पर चर्चा करेंगे, उन उपायों पर चर्चा करेंगे जिनका प्रयोग कर आप घर पर ही इन समस्याओं से निजात पा सकते हैं। गरारा करना हम सभी को पता है कैसे गार्गल करते हैं, परंतु संक्षेप में 1 गिलास आप गर्म पानी लेंगे, उसमें आधा से 1 ग्राम नमक और उतनी ही मात्रा में हल्दी डालिए। नमक और हल्दी गर्म पानी में मिलाने के बाद आपको धीरे धीरे गरारा करना है और गरारा आप दिन में 1 से लेकर 5 बार तक कर सकते हैं। इसके अधिक करने से कोई किसी प्रकार का साइड इफेक्ट या कोई हानि नहीं है। गरारा करने से आपके थ्रोट में जो इन्फ्लेमेशन है या इन्फेक्शन है वो दूर होता है, साथ ही साथ म्यूकस या कफ भी ढीला होता है। गरारा करने से मुंह में जो छाले हैं उसमें भी बहुत आराम मिलता है। अतः सभी लोगों से ये निवेदन है, जिनको भी गले में खराश की परेशानी हो या जिनको मुंह में छाले हो रहे हो या जो खांसी से बहुत ज्यादा परेशान हो, वो दिन में कम से कम 2 बार गरारा अवश्य करें। अगर खांसी ज्यादा आ रही है तो लौंग का जो चूर्ण है ये आप आधा से 1 ग्राम शहद के साथ मिलाकर भी चाट सकते हैं। इनसे आपको खांसी या गले में खराश से आराम मिलेगा। धन्यवाद।